हेलो। हेलो, हाँ जी, नमस्कार सर। नमस्कार जी, क्या हाल है? सर सही है अब तो। आज नहीं हुआ? सर वो हिकअप्स वाला है ना जो भाई, हाँ हाँ। उनका छोटा भाई बोल रहा हूँ मैं। अच्छा अच्छा अच्छा। ये मेरा नंबर है, मैं ही बात कराता हूँ सर उनकी। अच्छा अच्छा। हाँ जी हाँ, वो अभी तो उनको मतलब आराम था, दोपहर तक रहता है, फिर उसके बाद लग जाता है। हाँ, वो तो आज सुबह बात हुई ना, उन्होंने कहा हाँ 2 दिन हाँ था हाँ आज सर। भी हो गया दोबारा दोपहर के बाद। हाँ सर, अभी भी हो रहा है उनको। अच्छा अच्छा। तो हाँ, तो वो तो सर मैं अपने बारे में पूछना था थोड़ा। हाँ जी हाँ मैं मतलब मैंने ही बताया था उनको, कोरा पे जी। देख के मैं देख तो रहा था अपने लिए। अच्छा अच्छा। सर मेरे को क्या था, मैं 4-5 साल पहले हम्म से सुबह उठ के भी 2-3 गिलास पानी पीता था, हम्म और सारा दिन में पीता ही रहता था पानी। हम्म 2-2, 3-3 गिलास, मतलब 3-3, 4-4 लीटर, 5-5 लीटर पानी पीता था। हम्म उसके बाद मेरे को क्या, कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहने लग गई। हम्म बहुत ज्यादा, हम्म बहुत ही ज्यादा। और साइनस इतना ज्यादा हो गया, हम्म सर के बाल टूटने लगे, वेट गेन होने लगा, लेकिन बॉडी सूखना शुरू हो गया। हम्म लेकिन वेट गेन बहुत ज्यादा हुआ, तो उसके बाद मैंने आपका कोरा पे देखा, हम्म तो उससे मैंने पानी का कम किया इनटेक। हम्म तो उससे क्या हो, मेरा कॉन्स्टिपेशन तो आराम आराम से कम हो गया। हम्म साइनस में भी थोड़ी कमी आई है, लेकिन मैं सुबह उठ के जैसे 3 गिलास पानी पीता था, तो पेट मेरा बिल्कुल मतलब अच्छी तरह से साफ नहीं होता था। हम्म लेकिन अब मैंने क्या, आधा गिलास पानी का पीना शुरू कर दिया, हम्म उससे मोशन बिल्कुल सही हो जाता है। हम्म लेकिन हुआ क्या है, जब शरीर के ऊपर सोराइसिस की प्रॉब्लम शुरू हो गई है। तो आप वॉक इन रेस्ट नहीं कर रहे? हाँ जी, करता हूँ मैं। सुबह और शाम, रात को करता हूँ 1 घंटा, और दिन में भी कभी कभार। कल नहीं कर पाया, नहीं तो रोज करता हूँ। अच्छा, सोरेसिस की समस्या हो रही है? हाँ जी, कितने दिन मतलब हो गए? इसको हो गया लगभग 1 महीने के, अभी ज्यादा हुआ है, 1 महीने के करीब। और सारे शरीर के ऊपर जो है लाल लाल जो है वो होना शुरू हो गए, खुजली होती है उनमें, और स्किन डेड सेल से हो जाते हैं। तो आप कितना पानी पी रहे हो? अभी तो सर मैं 2 गिलास, 2 टाइम खाना खाता हूँ, 2 गिलास उसके साथ आधा गिलास सुबह ही, और दिन में 1-1.5 गिलास और हो जाता है, इससे ज्यादा नहीं, बस 3, ये समझ लीजिए आप, 3 या 3.5 गिलास। नहीं नहीं, पर ये हमेशा के लिए थोड़ी चलाना होता है। नहीं मतलब जब प्यास लगती है जब भी पीता हूँ मैं। नहीं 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 नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि इतना कम पानी थोड़ी पीना होता है, गर्मी के दिन है। तो हाँ जी इनको भी, जो आपके भाई साहब को भी बताया हुआ है ना, उनको हाँ हफ्ते जी में 1 2 दिन तो बताया हुआ है 2 गिलास पानी पीना है। हाँ जी अगर 3 बारी खाना खाते हैं तो 3 बारी पीना है, और हाँ जी। बाकी के दिन 6 6 गिलास पानी पीना है, और 7वें दिन करीब 3 4 लीटर पानी पीना है। तो सर तो मैं भी ऐसा ही करूँ मतलब ये? हाँ हाँ, सबका वही है। अगर आप कम पानी पियोगे उसकी वजह से समस्या हो जाएगी। हाँ। और दूसरा काम ये करो कि आप वैसे तो आप यही कर लो, आपने काफी देर से अगर पानी नहीं बढ़ाया तो पहले पानी बढ़ा लो। अच्छा अच्छा सर। तो मेरे ख्याल से इसी से ठीक हो जाएगा। अगर नहीं होगा तो 2 3 दिन में बताओ आपको, ठीक है जो सर। लाल हो रहा है स्किन या कुछ भी हो रहा है। हाँ, आज भी खुजली भी किसी, होती है सर उसमें। हाँ हाँ, वो ठीक हो जाएगा। आप हाँ, हफ्ते में 1 बार जरूर पानी बढ़ा दिया करो। आपकी हाइट कितनी है? 5 फुट 10 इंच है सर। हाँ, तो आप करीब करीब 4 साढ़े 4 लीटर पानी पी लिया करो हफ्ते में 1 बार। एक अच्छा एक घंटे सर। 40 40 मिनट में एक एक मेरा गिलास पिया वेट करो। वेट अभी शरीर तो कमजोर है, लेकिन वेट मेरा 72 kg है। हाँ, तो 72 तो ज्यादा नहीं है, बट मतलब कम भी नहीं है, ठीक ठाक है। हाँ अगर जी। आपका कम भी हो जाए पर ताकत आ जाए तो अच्छा है, पर जैसे ही आप इसको हाँ, करोगे ना तो अपने आप ताकत आने लगेगी। और अच्छा अच्छा, तो आपको मतलब। रोज हमेशा 2 बारी खाना नहीं खाना, कभी 2 बारी हाँ खाओ, एक हफ्ता 2 बारी खाओ दिन में, हाँ और जी। 1 बार एक हफ्ते के लिए 3 बारी खाओ। अच्छा अच्छा सर, तो फिर मतलब रेगुलरिटी किसी भी चीज में नहीं लेके आनी है, रेगुलरिटी सबको लाइक, फ्लक्चुएशन रखना हाँ है। हाँ, ये रेगुलरिटी ही बीमार, जो लोग ज्यादा रेगुलर होते हैं वही हाँ बीमार पड़ते हैं। हाँ, नहीं वो मैंने आपका कोरा पे देखा था, लेकिन मेरे को कॉन्स्टिपेशन में बहुत ज्यादा आराम है। नहीं तो हम्म मेरी हालत ये हो गई थी, मुझे ही पता है कि लग 2-2 महीने 3-3 महीने कॉन्स्टिपेशन रहता था, मैं बैठ भी नहीं पाता था, कुछ नहीं कर पाता था, सर में दर्द, क्योंकि गैस की हम्म प्रॉब्लम, हम्म सारा शरीर टूटा बहुत ही ज्यादा, क्योंकि पानी का इंटेक बहुत ज्यादा था, और हम्म। शरीर टूटा हुआ। लेकिन जब से मैंने सुबह सिर्फ आधा गिलास पीता हूँ, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं। ना ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप आधे की जगह एक भी पियो कोई तो भी प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा पर ज्यादा नहीं। पानी इकट्ठा पीने का कोई जरूरत नहीं होता है। अगर आपने 2 गिलास भी पीना है, एक एक करके पी लो, एक उठ के पी लो और एक हाँ फिर नहीं, दो, नहीं 1 घंटा उसमें रुक भी के। रेगुलर नहीं रखना है, कभी आधा पी लिया, हाँ, कभी एक पी लिया, और कभी कभी छोड़ भी नहीं भी दिया। पी। हाँ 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 ये हाँ। ठीक है। ठीक है सर, तो मतलब हफ्ते में एक दिन और इसी तरीके इंटेक। से खाने पीने में भी रेगुलर मत रहो। कभी 2 बारी खाना है दिन में, कभी 3 बार खाना है, और कई हाँ बारी तो आप खाना भी बहुत ज्यादा कर दो। हाँ केवल जी। रोज नहीं है कि 2 रोटी ही खाना है। अगर दो नहीं मैं खाते हो तो 4 रोटी खाता हूँ सर हाँ, अभी। 4 खाते हो, कभी 2 खा लो, कभी 6 खा लो। उसको हाँ भी कम ज्यादा करते रहो। जितना कम ज्यादा मतलब करोगे उतना ठीक रहेगा।
अच्छा सर, तो मतलब एक हफ्ते के अंदर ये ठीक हो जाएगा कि मैं जो फ्लक्चुएशन करूं अपने इसमें, पानी हाँ ज्यादा हाँ, कर दूं? पानी खाने सबका अच्छा। फ्लक्चुएशन करो, ठीक हो जाए। हफ्ते तक नहीं होता, अगर 5-6 दिन तक नहीं होता तो ठीक बताओ, फिर ठीक है सर। उसमें दूसरे तरीके से कर देंगे। वो एक दिन में ठीक हो जाएगा वैसे तो, पर ठीक है। मतलब इसी तरीके से करो, इस तरीके से करना ज्यादा अच्छा अच्छा रहेगा। ठीक है सर। और ये एक दिन ऐसा भी तो करना है कि पानी छोड़ना है? छोड़ने की जगह 2 गिलास कर लो, पर कभी अच्छा। अगर जरूरत पड़े, महीने 2 महीने में आपको लगता है कोई चीज काम नहीं करी, जैसे सोरेसिस में छोड़ने का जरूरत पड़ जाती है, पर अच्छा। क्योंकि आप कह रहे हो अभी हुआ है आपको, तो फिर आपको किसी हाँ चीज की जरूरत नहीं, नहीं। मेरे क्या होता था, होता तो था मेरे, लेकिन ये लाल निशान नहीं पड़ते थे मुझे, चेहरे के ऊपर खुजली होती थी। लाल तो 2 मिनट में ठीक हो जाएंगे। आप एक दिन कल हाँ, पानी वो बढ़ाओ, अपने चेहरे आप के ठीक हो जाएगा। ऊपर, चेहरे के ऊपर खुजली होती थी मेरी 6 महीने साल से। तो मैं समझता था, मैं क्या एलर्जी है या कुछ है, मैं उसके ऊपर कुछ लगाता तो गायब हो जाता था। तो जो मेरी मतलब मैं थोड़ी हल्की सी दाढ़ी रखता हूँ, तो उसमें सफेद सफेद हो जाता था वो। तो ओ, मैं समझता था कि ये एक पता नहीं क्या है, खुद हो जाता था ठीक। तो अब ये पता लगा कि सोराइसिस। आपको तेल वेल तो नहीं लगाते? नहीं, कुछ नहीं लगाता मैं तेल वगैरह, तो सिंपल बालों के ऊपर लगाता हूँ सरसों का तेल। नहीं, वो सरसों का तेल लगाना बंद कर दो, कोई भी तेल मत लगाओ। बालों में भी? हाँ, सर के बालों में। ऊपर क्या ना, सर में, हाँ सर में? हाँ हाँ हाँ, और दिन में 3-4 बारी पानी से धो लिया करो। अच्छा अच्छा, और मतलब जो सर में कुछ फेस, मत लगाओ? ना सर में कुछ मत लगाओ, और जो साबुन भी है वो दो, मतलब एक दिन छोड़ के लगाओ। हाँ और जी। जो दूसरा काम कर रहे हैं ना, वो दिन में कम से कम 4 बारी पानी से धो लो, चेहरे मतलब को भी और चेहरे को भी और सर? बालों को भी। अच्छा और अच्छा। उसको उसके बाद टॉवल लेके हल्के हल्के मसाज कर लो, जोर से नहीं ठीक है। करना, मतलब हल्के हल्के कर लो। तो उससे ठीक क्या है। होगा कि आपकी स्किन के जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बढ़ जाएगा। और उसके हाँ अलावा जी। हमारी स्किन में से ऑयल निकलता है, और सर अच्छा, में हाँ से जी भी हाँ ऑयल जी। निकलता है। अगर तेल लगाते हैं तो वो नहीं निकलता, आप सर पर लगाते हो थोड़ा बहुत नीचे आ ही जाता है। हाँ जी सर, ये तो नहीं, मैं वैसे भी जैसे सर पे लगाया तो उसको ऐसे चेहरे हाथ, पे भी हल्का हाँ लगा लेता हाँ था कभी कभी। हाँ, तो उसको बंद कर दो, एकदम बंद कर दो, ऑयल बिल्कुल मत लगाओ। और टॉवल से इसको करते रहो, 2-3 दिन में आपका सर और फेस का दोनों का अच्छा ठीक हो अच्छा सर, जाएगा। मैं एक ट्यूब लेके आया था मेडिकल पे कोई से, जब जरूरत मैं नहीं उसको है। लगाता तो वो ठीक हो जाते हैं, ना ना फ्री हो ना ना जाते ना हैं ना, सर? वो मत करो, वो स्टेरॉइड वगैरह दूसरी चीजें होती हैं, वो नुकसान करेगा लॉन्ग रन में। आप बस दिन में 4 बारी करो, टॉवल से इसको साफ कर लो, आपका एकदम चेहरे पर निखार आ जाएगा। आप बोला ट्यूब अच्छा। भी भूल जाओगे, आपका बहुत ज्यादा अच्छा और फेस चमक जाएगा। ठीक है सर, और इसके लिए एक दिन पानी बढ़ा दूं? और हाँ वैसे हाँ, तो वैसे नॉर्मल कितना लूं पानी सर मैं, मतलब जब प्यास लगे जब भी पी लूं, छह, 5-6 गिलास नहीं, कर लूं? 6 गिलास कर लो। खाने से 1 गिलास पहले लो, 1 गिलास खाने के साथ लो। और ठीक अगर है आप सर। 2 मील्स पर हो तो फिर खाने से 2 घंटा पहले एक ले लो, 1 घंटा एक पहले ले लो, एक ठीक है खाने के सर। साथ ले लो। तो इससे छह ठीक है, गिलास तो रखो कम से कम। कम और से कम। उसके अलावा, हाँ, उसके अलावा भी अगर प्यास लगे, कभी ज्यादा भी पी लो और कभी कम पी लो। कभी उसको ठीक है। 2 गिलास, हफ्ते में 1-2 दिन 2 गिलास भी पी लो। तो मतलब ये नहीं रखना कि मतलब बिल्कुल ही कम करना है, ना नॉर्मल ना रखना है? ना, कम करोगे तो भी प्रॉब्लम आएगी, अगर ज्यादा करोगे तो भी प्रॉब्लम आएगी। कम ज्यादा करते रहोगे ना, तो हाँ क्या जी। होता है कि एक दिन कम या ज्यादा पानी पीने से कोई बीमार नहीं होता। हाँ जी हाँ, ये तो तो है। आपने एक दिन कम पानी पी लिया, अगले दिन ज्यादा हो गया तो बराबर हो गया। हाँ हाँ, तो इसी तो तरीके से एक ठीक दिन है ज्यादा पी लिया तो अगले दिन कम पी लिया तो बराबर हो गया। सर। ये मैं आपको बता रहा, मैंने आयुर्वेदिक, एलोपैथिक, होम्योपैथिक और ऐसा कोई डॉक्टर नहीं था जिसकी दवाई ना खाई हो, लेकिन आपके इससे मेरे कॉन्स्टिपेशन में मुझे प्रॉब्लम में रहता है। अरे ये दुनिया अगर समझ जाए ना इस बात को, हाँ तो जी, मैं क्योंकि करोड़पति मैं हो जाऊंगा। सर मैं ये बता रहा हूँ आपको, मेरे साथ प्रॉब्लम क्या थी, मेरा क्या है, मैं जब भी अकेला खाली बैठ रहा तो मैं गूगल जरूर करता हूँ किसी भी चीज के लिए, मेरा कुछ भी हम्म प्रॉब्लम हो तो मैं एक दिन देखता रहा, मैं यार, तो मैं सोचा एक डॉक्टर परमेश्वर अरोड़ा है, हम्म वो इधर दिल्ली एनसीआर में ही है, हम्म आयुर्वेदिक के। तो हम्म मैंने सोचा, मैं यार सब बोलते हैं कि पानी ज्यादा पीना चाहिए तो शरीर के अंदर कोई पूरा बीमारी नहीं आती, कॉन्स्टिपेशन भी दूर हो जाता है। फिर हम्म मैं एक दिन बैठे बैठे सोचने लगा, यार 4 साल हो गए ये मेरा मतलब इसके उलट काम कर रहा है। हम्म मैं ज्यादा पीता हूँ, कॉन्स्टिपेशन तो और ज्यादा है, हम्म मैं कुछ खा भी नहीं सकता हूँ, पेट ब्लोटिंग की प्रॉब्लम, पेट फूलने लगता था, गैस की हम्म बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती थी। तो हम्म मैंने यूट्यूब पे सर्च करा कि मतलब एक्सेस पानी से कॉन्स्टिपेशन होता है नहीं, तो डॉक्टर परमेश्वर अरोड़ा को उसके ऊपर एक वीडियो आया, हम्म मैंने वो वीडियो सुना। उन्होंने कहा कि पानी लो आप, वो इसमें डॉक्टर ये लोहिया हॉस्पिटल है कोई दिल्ली में, हम्म उसमें है, वो आयुर्वेदिक एक्सपर्ट हैं। हम्म तो उन्होंने उसके ऊपर वीडियो डाली हुई थी कि खाने के साथ पानी लो, भी 1 कप पानी लो, गर्म पानी, हम्म और 1 घंटे बाद पानी लो 1 कप, सिर्फ हमें खाने को गिल्ला करना है। तो सर मैंने क्या किया, वो किया सर्दियों में, हम्म तो उसे सर्दियों में क्या हुआ, मेरे को लूज मोशन हो गई। हम्म तो फिर मैंने ऐसे ही कोरा पे पड़ता रहा, फिर मैंने वो छोड़ दिया, फिर ऐसे ही नॉर्मल हो गया। तो फिर मुझे ये कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हुई। तो मैं एक दिन मैंने गूगल पे सर्च किया, तो गूगल पे आपका आर्टिकल आया, हम्म उस पे लिखा हुआ था डॉक्टर राजेंद्र भल्ला ऑन कॉन्स्टिपेशन। तो मैंने इंग्लिश में था, वो पढ़ना शुरू किया, तो फिर मैंने गूगल पे आया,
तो फिर मैंने सोचा मैं तो खुद तो मैं तो ठीक हो जाऊंगा, मेरी इतनी प्रॉब्लम नहीं है, भाई है ये तो इसको कोई कब्ज की प्रॉब्लम है, तो उन्हें बताया। तो उनको भी थोड़ा आराम लगा, तो फिर मैं समझा कि कहीं ना कहीं इसके पीछे कोई ना कोई लॉजिक है, पानी का हमारे शरीर के पीछे कुछ ना कुछ जुड़ाव है। लेकिन अब हमें तो यही बताया जाता है ना सर, 4 से 5 लीटर पानी पियो। हाँ हाँ, आप जो कह रहे हो बिल्कुल ठीक कह रहे हो। मैं हाँ खुद इसको करते करते ना, एक्सपेरिमेंट करते करते मेरे को 20 साल हो गए, हाँ जी। और तो आज सर की डेट में मैं कैंसर तक के पेशेंट इसी से ठीक हो जाते हैं। सर मैं आपकी ऐसी कम से कम भी 100 वीडियो सुन चुका हूँ यूट्यूब पे। अच्छा जब भी अच्छा। मैं खाली होता हूँ कोई ना कोई किसी न किसी उसकी सुनता रहता हूँ कि मैं सोचता हूँ, मैं कहा नहीं कुछ ना कुछ है, क्योंकि आपने एक फुटबॉल प्लेयर था लड़का, वो 24 ईयर्स का, उसका ही डाली थी कि इसको ये पानी का इंटेक ज्यादा है, इसको कॉन्स्टिपेशन क्यों है, जब ये फुटबॉल खेलता है पानी का इंटेक भी ज्यादा है। यानी डॉक्टर के पास जाओगे वो ये नहीं पहले भी पूछेगा कि आप पहले कितना पीते थे, वो कहेगा कि इसको और बढ़ा दो। तो फिर मैं सुनता रहा, तो इसलिए फिर मुझे आज प्रॉब्लम हुई, तो मैं कहा सर से थोड़ा पूछ लूं उसके बारे में कि मतलब ये जो फ्लक्चुएट आपका करना। लाल हो रहा है ना, अभी हाँ जी। आज ही किसी और लड़के का भी आया है, उसका भी लाल की प्रॉब्लम थी, उसने भी 4-5 दिन किया, उसका एकदम ठीक हो गया। आज ही सुबह उसका मैसेज आया था। मैसेज क्या ठीक है। बात हुई थी उसकी। हाँ तो जी। हो जाएगा आपका, 1-2 दिन में ठीक हो जाएगा, ज्यादा टाइम तो नहीं अब लगेगा। मतलब पानी का इंटेक बढ़ा दूं और हाँ कम कर दूं, बढ़ा दूं, यही रखूं? हाँ, बस कल और परसों बढ़ा दो, फिर उसके बाद दोबारा से उसी पर आ जाओ। ठीक है सर, ओके सर, यही कंफर्म करना था। और उसको ठीक। भाई के सर प्रॉब्लम ये है कि इसको 12 बजे तक नहीं, वो रुकता है, 2-4 फिर दिन की बात है, 2-4 दिन की बात है, वो ठीक हो जाएगा। अगर नहीं ठीक होता ना तो फिर अगले हफ्ते फिर पानी बढ़ाना है, या फिर पहले पानी हाँ बढ़ा जी लो हाँ। एक बारी नहीं और। उन्होंने वो इंग्लैंड में भी थे, उन्होंने अभी कोई ऐसा एम्स से लेके चंडीगढ़ पीजीआई ऐसा कोई डॉक्टर नहीं है जो उसने नहीं खाई वो दवाई इंडिया में, और मतलब वहां भी इंग्लैंड में भी। लेकिन वो अब थक हार गया, आप ही के सहारे हैं वो, कि उनको हम्म। लगता है कि आपने जो बताया उससे 4 दिन तक रुकी वो बिना दवाई के। और अभी भी तो आधा उनको दिन ये, तो रुकी गई। हाँ जी, तो सर उनको ये लग रहा है कि अब मैं ठीक हो सकता हूँ। हाँ, अभी उनका बस एक बारी पानी और बढ़ाना है अच्छे से दबा के, और अगले दिन से फिर इसी पर आना है। तो मेरे को नहीं लगता है कि हफ्ते से ज्यादा और चलेगा, हफ्ते में पूरा ठीक हो जाएगा। हाँ जी, उनको भी यही प्रॉब्लम है और वो काफी परेशान है, उनका वेट भी बहुत ज्यादा लूज हो चुका है। वेट लूज हो गया। हाँ जी सर, उनका मतलब वो पहले ही कमजोर है ना बहुत ज्यादा। अच्छा, वो एसिडिटी की वजह हाँ से भी हो जाता हाँ। है। अब वो उनका एसिडिटी, उनकी एसिडिटी भी तो ठीक हो रही है ना, वो भी ठीक हो हाँ जी जाएगी तो हाँ, अपने आप वो वेट वो बढ़ने ठीक लगेगा। है, क्योंकि वो सुबह दूध पीते थे, वो एसिड ही बनता था उसका। हाँ हाँ हाँ। वो आपने उनको कहा कि पानी के साथ, तो कहने लगे ये तो मेरा कम हुआ कम से कम, क्योंकि मेरे को एसिडिटी की प्रॉब्लम मेरी दूर होगी। हम्म। हाँ। सर सब बस ठीक हो यही जाएगा बस। कंफर्म करना था मेरे को तो। ठीक है जी, और ठीक है। थैंक यू सर उसके थैंक लिए, आपने मतलब आपकी एडवाइस के लिए। थैंक यू जी, थैंक ओके सर। यू। ओके।